there was a class 12th 2020-21 that result is we are preparing that. So your number of classes were not taken by most of the teachers, but now we'll back lot of syllabus to be covered. So please be very sincere and focused. Today I'll be talking about the derivatives of parametric functions. What exactly are parametric functions? A function y equal to fx can be defined using a third variable, and that third variable will be referred to as a parameter. A third variable will establish a relation between the first two variables. How it can be done? Check it out. It is possible to define a relationship between x and y such that, say, x is f of t, a function of t, and y is g of t. The function as g of x hota hai. Now this time it is g of t. So this is the format of a parametric form with a parameter as t. Consider this one simple example. X is say cos t and y is sin t. So this is actually representing a parametric case of a unit circle. When I consider x as cos t, and y as sin t. So basically, if I square and add them, I will get this relation. So if I differentiate x, if I differentiate y and get dy by dx, there is a formula that will follow. Or if I directly differentiate this relation, I will get the same answer. But parameter should not be evaluated in such a case. If x is given in terms of t, y is given in terms of t, please use that form only unless it is asked or given in the question. What is the meaning that I will take? Ek aur case dekhiye about the parabola. If I take x is 80 square and y is 280. Aur ab aap zara is relation ko dekhiye. Y square is 4ax. We all know it is a parabola. Ab aap x और y जो मैंने ऊपर लिए थे इनकी वैल्यूज को सब्स्टिट्यूट कर देखिए x की और y की. इट विल सेटिस्फाई दिस इक्वेशन. और इन सिंपल वर्ड नाउ आई कैन से x को अगर आप ध्यान से देखें ये t की टर्म में लिखा है. y इज एक्सप्रेस इन टर्म्स ऑफ t. a इज एज्यूम्ड टू बी अ कांस्टेंट हियर. a इज एज्यूम्ड टू बी सम पॉजिटिव कांस्टेंट. So this is a parametric form of a parabola. इसी तरह से मैंने लिखा नहीं है बट आप चेक करिए. अगर मैं लेता हूं x को a cos theta and say y is b sin theta. So this is the parametric equation of anyone. क्या होगा? This will be the parametric equation of an ellipse. Ellipse आपने 11th में किया हुआ है. X square by a square plus y square by b square is equal to 1. You substitute the value of x and y in LHS and simplify. It will satisfy this equation. Sandeep, 12th B, you are in maths. You did not appear for the examination. कल आपने पेपर नहीं दिया है. सर सबमिट कर रखा है. It is not submitted. So according to me, you are absent. I will share the after class. I will share the screenshot of my classroom where it is clearly mentioned that you haven't submitted anything. ठीक है? Okay, sir. Now consider the derivative of functions
in the parametric form. Consider x is equal to f of t. एक फंक्शन ऐसे x दिया है और y दिया है g of t. Then dy by dx is basically, आप इसे विद रिस्पेक्ट टू t डिफरेंशिएट कर दो तो वो दे देगा, या पहले y है ना तो y को कर दिया तो dy by dt निकाल लो क्योंकि ये t का फंक्शन होगा, और फिर इसे डिफरेंशिएट कर दो dx by dt. तो dy by dx बेसिकली मुझे कैसे मिल रहा है, पहले y को t के रिस्पेक्ट में करा और फिर नीचे इसे x को t के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर दिया. आई विल हैव अ सिंपल फॉर्मूला. लेट्स बिगिन विद द क्वेश्चंस. चेक दिस आउट. बहुत सिंपल आइडिया है. आपको x दिया है 80 स्क्वायर और y दिया है 280. फॉर्मूला अब मुझे पता है कि ये पैरामेट्रिक है, तो y आपके पास 280 गिवन था, तो व्हाट इज dy by dt? आप इसको t के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर रहे हैं तो क्लियर है ये 2a आ जाएगा. नेक्स्ट x है 80 स्क्वायर, ये गिवन था, तो इसे करो डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू t. तो a तो कांस्टेंट और t स्क्वायर का डेरिवेटिव 2t हो जाएगा. सो दिस इज dx by dt, दिस इज dy by dt. राइट डाउन द फॉर्मूला, सब्स्टिट्यूट द वैल्यूज, यू आर रिक्वायर्ड आंसर. If x and y are connected parametrically by the given equations, specifically mention it without eliminating the parameter. Board में वैसे ये कभी भी नहीं दिया है कि without eliminating the parameter. Because अगर मैं parameter कुछ questions में ऐसा बनेगा कि अगर मैं eliminate कर दूं तो that would be much easier to handle. Easily मैं उनके answer निकाल पाऊंगा. बट एनीवे हम इन्हें डायरेक्ट कर रहे हैं अभी. ये एक्स गिवन है, ये वाई गिवन है. मेथड इज क्लियर. वाई को लिया सबसे पहले, डिफरेंशिएट दिस विद रिस्पेक्ट टू टी. एक्स इज 280 स्क्वायर, तो आई एम श्योर नाउ इट इज वेरी इजी टू फाइंड दिस डेरिवेटिव. 280 स्क्वायर का डेरिवेटिव करना है ना, तो 2a तो कांस्टेंट हो गया और t स्क्वायर का डेरिवेटिव 2t हो जाएगा, तो 4at. यूज द फॉर्मूला, सब्स्टिट्यूट द वैल्यूज, योर रिक्वायर्ड आंसर. सो दिस इज एलिप्स. ऑलरेडी मेंशन ना, एक्स इज ए कॉस थीटा एंड वाई इज टी कॉस. अच्छा, दोनों कॉस में दिए हैं. लेट मी चेक दिस आउट. ओके, तो इलिप्स नहीं होगा ये, सम डिफरेंट कर्व शुड बी दिस. सिंपल डेरिवेटिव है, डी वाई बाय डी थीटा निकाला, फिर एक्स को लिया और डी एक्स बाय डी थीटा आ गया, डिवाइड बोथ ऑफ देम, यू आर रिक्वायर्ड आंसर. चेक दिस आउट, सिंपल क्वेश्चन. एक्स एंड वाई दिए हुए हैं, पैरामीट्रिकली कनेक्टेड हैं. फॉर्मूला, पहले y को जनरली हम प्रेफर करेंगे, dy by dt आ गया. अब यहां ध्यान रखिए, इट्स सिंपल चेन रूल टू बी गेट अप्लाइड. cos 2t का डेरिवेटिव, cos का माइनस साइन और 2t का
इंटू टू हो जाएगा, और फिर हमने लिया x, और x का डेरिवेटिव सिंपल था, दोनों को डिवाइड कर दिया, और साइन 2t का फार्मूला होता है 2 साइन t cos t, यूज दैट, आई विल गेट द आंसर -4 साइन t. एनी डाउट टू एनीवन अप टू दिस स्टेप? Please mark your attendance in the chat box quickly. Mark it quickly. Six students haven't marked their attendance. Check out this question. Bahut simple hai. वन बाय टी का डेरिवेटिव माइनस वन बाय टी स्क्वायर, एक्स का तो डायरेक्ट था फॉर्मूला, एंड सिंप्लीफाई. चेक दिस आउट, वाई का डेरिवेटिव कर दिया पहले, देन एक्स का डेरिवेटिव, सिंपल डेरिवेटिव्स हैं अब यहां, और चेन रूल को बस साथ में ध्यान रखना, डिवाइड देम. इफ इट इज पॉसिबल टू सिंप्लीफाई दिस एक्सप्रेशन, go for it if some formula is applicable, or this is only a required answer. I cannot further simplify this. So your required answer. Check this out. इनफैक्ट ट्राई करिए, लेट मी वेट फॉर अ मिनट, अपने आप सोचिए क्या होगा एक्स और वाई का डेरिवेटिव, डिवाइड करना और वो आगे की कैलकुलेशन इज इजी. जस्ट चेक व्हाट इज डी एक्स बाय डी थीटा एंड डी वाई बाय डी थीटा. I would always recommend differentiate initially by considering y, क्योंकि dy by d theta आना होता है numerator में. Excuse me sir. Yes. सर मेरा चैट में मैसेज में कर रहा हूँ तो जा नहीं रहा, कुछ ग्लिचेस है, तो मैं रिज्वाइन करके एक बार फिर से, सर मेरा प्रेजेंट का भी मैसेज नहीं गया अभी मैंने चेक करा, तो मैं रिज्वाइन करके एक बार फिर से डाल दूँ सर.
ठीक है। सो ये आ गए इन दोनों के डेरिवेटिव्स, डिवाइड देम। अब देखिए यहां तक हमारे पास आंसर आ चुका है, बट इट इज वेल एक्सपेक्टेड कि आप इसको फर्दर सॉल्व करेंगे इफ इट कैन बी डन यूजिंग सम बेसिक ट्रिग्नोमेट्रिक फार्मूलाज। तो मैं यहां अगर ध्यान से नोट करूं, साइन थीटा होता है 2 sin थीटा बाय 2 cos थीटा बाय 2। ए से तो एक कैंसिल कर दिया था, और फिर देखिए 1 माइनस cos थीटा अगेन कितना होता है 2 sin² थीटा बाय 2। तो यूज दीज फॉर्मूलाज, इट इज एसेंशियली रिक्वायर्ड। और फाइनल आंसर सिंपल -cot थीटा बाय 2 आपको बताना है। फर्स्ट डेरिवेटिव तक तो चलिए काम चल जाएगा, वेरी सून वी विल बी ऑल्सो टॉकिंग अबाउट द सेकेंड डेरिवेटिव्स ऑफ पैरामेट्रिक। तो सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव में अगर मैं इसका सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव निकालना करूंगा, इट विल बी हाईली कंबरसम, वेरी वेरी कैलकुलेटिव। और वही चीज अगर मैं इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में कर देता हूं, इट विल बी मच इजियर टू सॉल्व। तो इसीलिए फॉर्मूलाज की एप्लीकेशंस को और कब नीड है वो ध्यान से समझिए। चेक दिस आउट, वाई का डेरिवेटिव तो बहुत इजी हो गया, इन अ सिंगल लाइन यू कैन डू दैट। ठीक है, वाई का डेरिवेटिव तो सिंपल था, ए कॉस टी। मेन है सिंपलेस्ट फॉर्म में लाना इसका डेरिवेटिव। लुक एट एक्स केयरफुली, ए टाइम्स कॉस टी प्लस लॉग ऑफ टैन टी बाय 2। लेट मी कंसिडर एक्स सेपरेटली, स्टेप बाय स्टेप लॉजिकली समझिए। कॉस का तो हो गया -sin, और लॉग का 1/2 आ गया, और फिर चेन रूल से टैन टी बाय 2 का डेरिवेटिव भी करना है। टैन का डेरिवेटिव सीकेंट स्क्वायर आ गया, और टी बाय 2 का भी अभी पेंडिंग है, ये याद रखिए। सो दैट टी बाय 2 का डेरिवेटिव 1/2 हो जाएगा। यहां तक आ चुके हैं हम इस स्टेप पर। अब सेकेंड टर्म में चेंज इन साइन एंड कॉस, सॉल्व करिए इसे। और इफ यू नोट केयरफुली, नीचे बच जाएगा सिर्फ 1/2 sin t/2 cos t/2। व्हाट इज दिस 2 sin t/2 cos t/2? एनी आइडिया किसका फॉर्मूला बन गया नीचे? व्हाट इज दिस फॉर्मूला? दिस इज अ डायरेक्ट फॉर्मूला फॉर यस, राइट। तो यहां पर हम साइन 2 थीटा वाला फॉर्मूला, तो उस चीज से ये हाफ एंगल था, तो साइन टी के इक्वल आ गया। दिस इज अगेन वेरी इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन। टेक द एलसीएम, इन न्यूमरेटर इट इज 1 माइनस साइन स्क्वायर, और वो दे देगा cos² t। आई हैव बोथ द वैल्यूज नाउ, यूज द फॉर्मूला, सब्स्टिट्यूट, सिंप्लीफाई, यू आर रिक्वायर्ड आंसर। सो आंसर इज सिंपल, द डेरिवेटिव इज टैन टी।
ये बीच में सिंपल क्वेश्चन आ गया है, y का डेरिवेटिव किया, x का डेरिवेटिव किया। मानू ये लैंग्वेज तो मुझे आती ही नहीं है। ए से थी क्या लिखा है यार ये? सर ए sec थीटा और tan थीटा लिखा है। अच्छा ओके, वो नहीं समझ आ रहा मुझे ये। ओके राइट, सो dy बाय यहां तक कर दिया हमने, y और x के डेरिवेटिव्स कर दिए, यूजुअल फार्मूलाज हैं, डिवाइड किया एंड यू हैव योर रिक्वायर्ड आंसर। ये dy बाय dx आ गया था, ये कोई और क्वेश्चन का कुछ शायद पार्ट आ गया है। चेक आउट दिस क्वेश्चन, आप y का डेरिवेटिव पहले करिए, आई एम वेटिंग। y का डेरिवेटिव बताइए, व्हाट इज dy बाय d थीटा इन द सिंपलेस्ट फॉर्म? बहुत सिंपल एक्सप्रेशन आने वाला है, अनम्यूट भी करके आप डायरेक्ट बता सकते हैं। सर ए कोस थीटा माइनस थीटा साइन थीटा माइनस प्लस साइन थीटा। सिंपलेस्ट फॉर्म में बताओ, कुछ कैंसल होके सिंगल टर्म आ रही है। चेक दिस आउट, पहला स्टेप तो ये है, सिंपल दोनों टर्म्स का डेरिवेटिव सोच रहे हैं, और यहां पर ध्यान रखना। सॉरी सर, यस, आप चेक करिए यहां पर, इट इज अ प्रोडक्ट रूल, फर्स्ट फंक्शन सेकंड फंक्शन, राइट? तो यहां तो चलो साइन थीटा का डेरिवेटिव कॉस थीटा कर दिया, बट अब अगर आप यहां ध्यान से देखेंगे तो क्या हो रहा है इस केस में, फर्स्ट एज इट इज डेरिवेटिव ऑफ सेकंड प्लस सेकेंड एज इट इज डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट। सॉल्व इट, ओपन द ब्रैकेट एंड सिंप्लीफाई, ए थीटा साइन थीटा, ये आ रहा है आपका सिंपलेस्ट फॉर्म में डेरिवेटिव। इफ दिस आइडिया इज क्लियर, फाइंड आउट द डेरिवेटिव ऑफ एक्स नाउ, और वो भी बिल्कुल ऐसा ही कुछ आएगा। डू रिमेंबर टू अप्लाई द प्रोडक्ट रूल हेयर। सर ए थीटा कॉस थीटा।
ओके राइट, चलो चेक कर लेते हैं। सिंपल कैलकुलेशंस, साइन थीटा कैंसल, गुड, इट्स ए थीटा कॉस थीटा, ठीक है समृद्धि प्रणव, गुड। बाकी अभी किसी ने बोला भी तो ऑडियो मुझे नहीं पता हुआ सी। सो वंस आई हैव बोथ दीज डी वाई बाई डी थीटा एंड डी एक्स बाई डी थीटा, यूज द फार्मूला एंड योर रिक्वायर्ड आंसर टैन थीटा। नो हार्ड एंड फास्ट रूल, बट जनरली यू विल फाइंड के डेरिवेटिव जो है इन मोस्ट ऑफ द केसेस वो टैन थीटा बाई टू या कॉट थीटा कुछ इस तरह के आ रहे हैं। अगेन इट इज नो वे एनी हार्ड एंड फास्ट रूल, रिमेंबर दैट। चेक आउट दिस क्वेश्चन, आई एम ट्राई आउट दिस, आई एम वेटिंग फॉर 2 मिनट। यस कैसे करें? सर टी के रिस्पेक्ट में कर देंगे डीएक्स बाय डीटी। यस, तो एक आइडिया तो ऑब्वियस था, वो डीएक्स बाय डीटी आप करेंगे राइट, और फिर यहां वाई का कर दिया डीवाई बाय डीटी एंड सो ऑन। बट नोट द अप्रोच विच आई एम यूजिंग। एक वे तो चलो मैं आपका स्टार्टिंग में दिखा देता हूं कि चलो मैंने डी एक्स बाई डी टी अगर निकालता तो क्या आता, वो इसका डेरिवेटिव सोचे क्या होगा, सर 1/2 √a sin 1 t। वन बाय टू रूट चल ठीक है, मेरी क्लास ये आ गया इनटू एंटर ए की पावर एक्स का ए क्यूब साइन इनवर्स पावर टी एक्स इनटू लोगे लॉग ए होता है इनटू 1/√ साइन इनवर्स टी का 1/√1 - टी ठीक। स्क्वायर। तो चेक दिस आउट, इसका डीएक्स बाय डीटी ही थोड़ा सा इस तरह का एक्सप्रेशन वेयर इन यू नीड टू अंडरस्टैंड एंड अप्लाई दी चेन रूल। सिमिलरली डी वाई बाय डी टी आप निकाल सकते हैं 1/2 √ ए कॉस इनवर्स टी, फिर ए पावर एक्स का ए पावर एक्स, एक पावर एक्स का लॉग ए भी आएगा और कॉस इनवर्स टी का -1/√1 - t² आप इन दोनों वैल्यूज को डिवाइड कर देंगे एंड सिंप्लीफाई, यू विल गेट योर रिक्वायर्ड आंसर, दैट इज ओके। तो दिस इज वन मेथड, बट आई वुड नॉट रिकमेंड दिस। हम देखिए क्या करेंगे इस क्वेश्चन में, ऑल्टरनेटिव मेथड, बहुत ध्यान से देखना। लेट से एक्स इज ए पावर साइन इनवर्स टी फर्स्ट इक्वेशन एंड वाई इज ए पावर कॉस इनवर्स टी सेकेंड इक्वेशन राइट, मल्टीप्लाई वन एंड टू, मल्टीप्लाई वन एंड टू, तो व्हाट विल हैपन, एक्स इंटू वाई आ जाएगा और यहां ये आ जाएगा, रूट के अंदर आकर ये आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे, ए की पावर साइन इनवर्स टी इंटू ए की पावर कॉस इनवर्स टी। इफ बेस इज सेम, पावर
powers are added. Recall, this is a direct formula. Sin inverse t plus cos inverse t होता है pi by 2. In other word, xy आ गया इसके equal. और याद रखिए इस केस में RHS is a constant. RHS constant आ चुका है. अब आप इस relation को differentiate कर दीजिए. Check it out what will happen. First as it is into derivative of second. Product rule लगा रहा हूँ xy में. First as it is derivative of second plus second as it is derivative of first. RHS is a constant. Its का derivative was zero. Sir, minus y upon x आ रहा है. Minus y upon x. Yes. Make the correction. In the question, it should be minus over here. वो typing error हो गई होगी. It is actual answer is minus y by x. So this is a very elegant and a simple solution. But हमने याद रखिए इसमें parameter को eliminate कर दिया है. We have eliminated the parameter t जो हमारा parameter था और मैंने t को remove ही कर दिया एक तरह से इस relation में. तो board में मैंने बताया there will be a flexibility. Question सिर्फ ये लिखा होगा जो आपके स्क्रीन पर दिया है. कहीं नहीं कहा गया होगा कि without eliminating the parameter 1% only in case अगर ऐसा situation आ जाए कि without eliminating ही करना है. Let me be prepared for the worst case possible. उस केस में of course I am not allowed to use this approach. ये याद रखिए तब आपको यही करना पड़ेगा. और there are lot many other methods also. आप इसको स्क्वायरिंग कर दो और फिर डिफरेंशिएट करो. और यू कैन टेक लॉग बोथ द साइड्स और फिर डेरिवेटिव निकाल दीजिए तो उसे रूट वगैरह थोड़ा सा सिंप्लीफाई हो जाता है. सो एम्पल नंबर ऑफ वेज आर पॉसिबल बट अमंग दैट द इजीएस्ट वन इज दिस ऑल्टरनेटिव जो मैंने नीचे बताया है. प्लीज मेक अ नोट ऑफ इट. Any doubt to anyone? No, sir. Sir, अगर हम इससे सर फर्स्ट मेथड से करते हैं सर तो फिर तो y upon x जा रहा सर आंसर. नहीं माइनस आएगा. ये आप इसको चेक करो. यहाँ एक माइनस आ चुका है ना तो पक्की बात है नेगेटिव तो आएगा ही. Yes. Check out this question. X और y दिए हुए हैं. Find dy by dx at t 0. So let me begin. Y is b cos pt. So dy by dt would be b cos का हुआ minus sin. और पी टी का डेरिवेटिव से पी आ जाएगा. ये याद रखिए एक्स इज ए साइन पी टी. करिए एक्स का डेरिवेटिव ए कॉन्स्टेंट है साइन का कॉस और पी टी का डेरिवेटिव में से पी आ जाएगा. नेक्स्ट यूज द फॉर्मूला. पेपर में ये बिल्कुल लिखना है आपको ये वाला फॉर्मूला लिखकर और फिर वैल्यूज पुट करना. सब्स्टिट्यूटिंग द वैल्यूज माइनस ये वाली वैल्यू लिख रहा हूं माइनस बी पी साइन पी टी अपॉन ए पी कॉस पी टी माइनस बी बाय ए टैन पी टी. पी से पी कैंसल हो चुका है. फाइनली आपसे आंसर कहां पूछा था व्हेन टी इज जीरो माइनस बी बाय ए
और टी की जगह जीरो, टैन जीरो विल मेक द आंसर एज जीरो. यस गुड. ठीक है भानु, प्लीज मार्क योर अटेंडेंस एवरीवन. Check out this question. The last question for the day. X given है और y given है as a parametric in t. Find dy by dx when t is pi by 3 or pi by 4, whatever. So main purpose सबसे पहले dy by dx निकालना. लास्ट में इसका रोल आता है, ये लास्ट में यूज करेंगे. तो आई विल ओनली कंसीडर वाई कॉस 2t इंटू 1 माइनस कॉस 2t. चेक इट आउट, प्रोडक्ट रूल, डी वाई बाय डी टी. पी तो चलो कांस्टेंट है बाहर. दिस इज माय फर्स्ट फंक्शन, दिस इज माय सेकंड फंक्शन. First as it is into derivative of second. इसका derivative अगर आप ध्यान से सोचें, ये आ जाएगा minus cos का derivative minus sin आता है, और minus minus will make it plus. फिर product rule में next क्या था, plus सेकेंड एज इट इज इंटू डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट विच इज माइनस टू साइन टू टी. चेक दिस आउट. अगर सिंपलर फॉर्म में लाना है तो हमें थोड़ा सा लॉजिकली सोचना पड़ेगा. आई कैन टेक टू साइन टू टी कॉमन, राइट? तो कॉमन क्या निकल रहा है, टू साइन टू टी कॉमन, इन ब्रैकेट बचा कॉस टू टी, और ये कॉमन जा चुका है, तो माइनस वन एंड माइनस माइनस प्लस कॉस टू टी. बी इंटू टू साइन टू टी, और ये आ गया 2 cos 2t माइनस 1, विच इज नॉट आवर स्टैंडर्ड फॉर्मूला एज सच. मीन्स आई कैन नॉट फर्दर सिंप्लीफाई दिस. तो अब ऐसे केस में क्या कुछ और वे में हम सोच सकते हैं कि एक थोड़ा सा सिंपलर एक्सप्रेशन आ जाए. सोच के देखिए. क्योंकि इस तरह के फॉर्मूला हमारे पास नहीं है, तो दिस इज नॉट एक्सप्रेस्ड इन अ सिंपलर फॉर्म. व्हाट आई मीन बाय द सिंपलर फॉर्म, एक्स का डेरिवेटिव देखिए. चलिए पहले इसके डेरिवेटिव में क्या आएगा, क्विकली कर रहा हूं ये. फर्स्ट एज इट इज डेरिवेटिव ऑफ सेकेंड प्लस सेकेंड एज इट इज इंटू डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट, राइट? तो ये कितना आ गया, ए तो चलो बाहर था ही, माइनस टू साइन स्क्वायर टू टी प्लस टू कॉस टू टी
एंड प्लस 2 cos² 2t. 2 कॉमन निकाल दिया, और अगर आप इसे और इसे ध्यान से देखें, ये क्या बन गया, cos² 2t माइनस sin² 2t. इट हैज बिकम अ डायरेक्ट फॉर्मूला किसका, cos 2 थीटा का. तो cos 4t आ गया प्लस cos 2t, सो दैट इट इज नाउ सिंपली cos A + cos B 2 cos A + B/2 इंटू cos A - B/2 एंड इट फर्दर सिंप्लीफाइज टू 4A cos 3t इंटू cos t. तो चेक करिए जिस तरह से ये dx/dt आया है हमारे पास सिंप्लीफाइड फॉर्म में, उस तरह का y के केस में नहीं आया है. सो दिस इज अ होमवर्क फॉर यू. मैंने तो नॉर्मल डेरिवेटिव ही निकाला, बट somehow I am stuck at this particular step so that I am not getting a simpler expression. Take this as a challenge, how you will simplify and differentiate, kis tarah se terms ko combine kare, and I will get dy/dt in a simpler form like this. Bilkul aisa sa hi expression aane wala hai, that you need to try. This is the question for your homework. वो sheet में ही PDF में मिल जाएगा आपको. And that's all for today's class. We already exceeded by 3-4 minutes. चले, you can leave the meeting now. Thank you very much. All the best.